of crystals, there is a simple arrangement of, let's say, the lattice that can be mathematically treated in order to figure out how many possible ways are there the lattices can exist. Okay, so now if I there are actually 14 type, only maximum 14 type, and they all are called as Breves lattices. I will come back to this, just to tell you why I am saying that there are not infinite possibilities, but there are only 14 types. We will come back to this again, and they are all called as Breves lattice. Breves was a mathematician. Breves lattice or lattices. So this is not even just about the unit cell, but this is like a mathematical, this is dealt as a mathematical problem in order to find out the possibilities. So 14 possible lattice or lattices, which are known as Breves lattice. Okay, only 14 are possible. We are going to relate them to our unit cells. Okay, because for us the application of lattice, mathematics of lattice, is significant in order to understand the crystal structure. So we will apply that, and if you try to do that, first we will go with the simplest possible crystals, because you know we start with the simplest arrangement first. So how many simplest possible crystals are there, number one, and how many simplest lattices are possible? Okay, so we can think of simplest possible crystal will have in its unit cell at least one motif per point, per lattice point. जैसे मान लो मैंने आपको ये वाला जो arrangement दिखाया था, ये सबसे simplest arrangement है actually में, कि यहाँ पे आपको कम से कम एक enclosed structure जो है crystal का, enclosed structure तब मिलता है जब आप जो है हर एक corner पे कम से कम एक point को arrange करते हैं, और कहीं पे कुछ नहीं, अंदर भी कुछ नहीं, बाहर भी कुछ नहीं, और कहीं पे कुछ नहीं. तो ये जो arrangement है simplest lattice arrangement है, ठीक है. अच्छा, अब ये सिंपलेस्ट अरेंजमेंट तो है, इसके अंदर भी ए बी सी ये वाले पैरामीटर, और सॉरी ए बी सी एंड उनके बीच के एंगल, तो ये कितनी और पॉसिबिलिटी जनरेट करते हैं. तो इसके आधार पे हम अगर देखें तो देर आर 7 पॉसिबल अरेंजमेंट्स एक्चुअली. ओके, कंसीडरिंग द फैक्टर्स ए बी सी एंड अल्फा बीटा गामा. ओके, डिपेंडिंग अपॉन द मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी सी फैक्टर्स एंड द इंक्लाइनेशन एंगल्स विच आर अल्फा, बीटा एंड गामा. देर आर 7 बेसिक टाइप ऑफ लेटेस सिस्टम्स एंड दीज आर सिंपलेस्ट अरेंजमेंट, सो वी कॉल देम एज प्रिमिटिव. प्रिमिटिव मतलब जो प्रिमिटिव टाइप के हैं, ठीक है. अभी हम ये तो आप आउट ऑफ दोज 14 लेटाइसिस दैट आई हैव शोन यू हियर विच आर पॉसिबल मैक्सिमली, देर आर 7 विच यू विल फाइंड and they are of the simplest type, alpha, beta, which are defined by ABC and alpha, beta, gamma, and you don't have anything else, so they only depend upon the magnitude. Now the simplest of them, now these are arranged here, you will find them in the book also, but anyway here itself if you look at, the simplest of the arrangement or the most symmetric will be where A is equal to B is equal to C, and also alpha is equal to beta is equal to gamma, which is 90 degree. This will lead to simplest cube. Okay, this is the lattice system. Simplest system among all the 14 system is this cubical. But out of 14, we are still discussing only first the first 7. First 7 का मतलब है primitive. जहाँ पे आप क्या discuss कर रहे हो कि कोई भी lattice आप लेते हो, cubical या कोई भी arrangement लेते हो, जहाँ पे केवल जो lattice point हैं या lattice motif हैं, वो केवल इन ये जो structure है unit cell का, उसके corners पे arrange हैं. केवल कॉर्नर्स पे अरेंज है, और कहीं नहीं अरेंज है. नहीं, नॉट लाइक दिस. ओके, दिस आर मोर कॉम्प्लिकेटेड लेटिस. दिस इज अ कॉम्प्लिकेटेड लेटिस, दिस इज ऑल्सो कॉम्प्लिकेटेड लेटिस, बट दिस इज द सिंपलेस्ट लेटिस. ओके, वेर यू कैन डिफाइन अ सिंपलेस्ट यूनिट सेल बाय पुटिंग द लेटेस्ट पॉइंट और मोटिव ओनली एट द कॉर्नर ऑफ द सिंपलेस्ट यूनिट सेल. सो दिस इज द सिंपलेस्ट यूनिट सेल. बट इवन हियर, डिपेंडिंग अपॉन द लेंथ ए बी सी, अब ज़्यादा कम भी हो सकता है, समान भी हो सकता है, और अल्फा बीटा गामा जो है उनकी डिफरेंट वैल्यू हैं, तो इस तरह के फैक्टर को भी कंसिडर करेंगे हम, तो हमें केवल 7 तरह के प्रिमिटिव लेटेस्ट मिलते हैं. 7 ऑफ द सिंपलेस्ट ऑफ द यूनिट सेल हैव बीन डिफाइंड. ओके, एंड सिंपलेस्ट अमॉन्ग द होल ऑफ द लिस्ट इज क्यूबिक, जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जिसमें क्या होगा आपका,
जो लेंथ पैरामीटर है ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी, क्यूब तो तभी बनेगा ना जब सारे के सारे लेंथ हैं उस स्ट्रक्चर के वो सेम होंगे, और जो एंगल हैं प्लेन्स के बीच के वो सारे के सारे 90 डिग्री हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे इस स्ट्रक्चर के अंदर बताया हुआ है. तो सिंपलेस्ट ऑफ द यूनिट सेल इज क्यूब एक्चुअली, बट द मोस्ट कॉम्प्लेक्स अमॉन्ग द सेवन और लीस्ट सिमेट्रिक विल बी वेयर ऑल द आर्म्स ऑल द लेंथ पैरामीटर आर डिफरेंट. ओके, सो ये जो ए बी सी है वो आपके डिफरेंट है, हर एक ए इज नॉट इक्वल टू बी इज नॉट इक्वल टू सी, दिस इज वन, एंड ऑल्सो द एंगल्स आर ऑल्सो नॉट 90 डिग्री एंड दे आर ऑल्सो नॉट सेम टू ईच अदर. सो दैट इज द लाइक लिस्ट सिमेट्रिक अमॉन्ग द होल ऑफ द लिस्ट, एंड देर इज अ लिस्ट ऑफ सर्टन ऑफ दिस काइंड ऑफ यूनिट सेल वेयर द लेंथ पैरामीटर एंड द एंगल पैरामीटर कीप वेरिंग. ओके, सो नाउ लेट मी टेल यू वन थिंग, दिस लिस्ट इज नोन एंड यू कैन टेक अ लुक एट. माई सजेशन इज दैट यू शुड लुक एट फॉर एग्जाम्पल रोम्बोहेड्रल. ओके, इन द डायग्राम ऑल्सो आई वॉज सजेस्टिंग हियर, या सो दिस इज लेट्स अ सिंपलेस्ट विच इज अ क्यूब. ओके, इन दिस होल लिस्ट डोंट वरी अबाउट ऑल ऑफ देम राइट नाउ, बट द वन विच आई हैव पुट हियर विद द साइन पी, पी मीन्स प्रिमिटिव, द सिंपलेस्ट वन, प्रिमिटिव यूनिट सेल. सो दीज आर प्रिमिटिव यूनिट सेल, सिंपलेस्ट इज द क्यूबिकल स्ट्रक्चर. ओके, एंड द मोस्ट एसिमेट्रिक इज नेम्ड एज ट्राइक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक वेयर अल्फा बीटा गामा दे आर नाइदर 90 डिग्री, एंड ऑल्सो आई सेड अल्फा इज नॉट इक्वल टू बीटा and beta is also not equal to gamma, all of them are different. And similarly the arms A is also not equal to B and B is not equal to C. So this is the least symmetric among all the structures that we can enlist for unit cell. Okay, so this is the most symmetric, where you have alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to 90 degree and A is equal to B is equal to C. ठीक है, तो अगर, और मैंने जैसे बताया 7 तरह के हैं. अब आप देखो सेकेंड नंबर का, जैसे मैंने बोला रोम्बोहेड्रल, तो रोम्बोहेड्रल में ऑल दो ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी, बट द एंगल्स आर नॉट 90 डिग्री एंड ऑल्सो ऑल द एंगल्स आर सेम, दे आर नॉट 90 डिग्री एटलीस्ट. सो दिस इज लाइक अ लिस्ट सिमेट्रिक देन द क्यूबिकल स्ट्रक्चर. इट इज लाइक थोड़ा सा पुश कर दिया आपने क्यूब को धक्का लगा के एक डायरेक्शन में, तो ये आपका रोम्बोहेड्रल स्ट्रक्चर हो जाता है ना, थोड़ा सा एंगल मिलेगा. तो यहाँ पे अल्फा इज इक्वल टू बीटा इज इक्वल टू गामा, बट दे आर नॉट 90 डिग्री. ओके, हियर ऑल्सो अल्फा इज सेम एज बीटा एंड गामा, अल्फा इज सेम एज बीटा एंड बीटा इज सेम एज गामा, बट डेफिनेटली दे आर नॉट 90 डिग्री एंड ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी, लाइक दिस. सो लाइकवाइज यू कैन हैव वैरायटी ऑफ पॉसिबिलिटीज. नाउ आई विल नॉट गो थ्रू ऑल ऑफ देम, टेक अ लुक एट दीज गिवन इन द बुक, एंड ऑल्सो आई विल लीव दिस इन द classroom literature, so you can take a look at either this or your book, doesn't matter. So I'm saying that you have seven of these kind of unit cell, and seven of the unit, these unit cell which I'm defining as primitive one. Primitive means only at the corner you are going to find the latest points or latest motif. ठीक है, यहाँ पे देखो इसको, अभी इनको ध्यान मत दो जो बीच में है, ये केवल इनको, जो जहाँ पे ये केवल इनके जो कॉर्नर हैं यूनिट सेल के, केवल वहीं पे आपको लेटेस्ट मोटिव दिखाई दे रहे हैं. ये देखो एक दूसरा प्रिमिटिव सेल है ये, यहाँ पे जो टेट्रागोन टाइप का है, जिसमें दो लेंथ तो समान है ए इज इक्वल टू बी, बट इट इज नॉट इक्वल टू द थर्ड वन एंड एंगल्स आर 90 डिग्री, लाइक दैट. ओके, देन यू हैव अनदर प्रिमिटिव सेल विच इज अ वेरी यूनिक केस, विच इज कॉल्ड एज हेक्सागोनल. नाउ ऑल्दो हियर द रिप्रेजेंटेशन इज लाइक अ हेक्सागोनल वेरी कॉम्प्लेक्स, बट डोंट वरी अबाउट इमेजिनिंग ऑल ऑफ देम, इट इज लाइक कंपोजिट ऑफ थ्री यूनिट सेल. द हेक्सागोनल खाली ज्योमेट्री बताने के लिए यहाँ पे आपको ये पूरा बताया हुआ है, बट एक्चुअली यहाँ पे जो यूनिट सेल है वो केवल एक हिस्सा है इसका, तीन हिस्से एक दूसरे के साथ में ये जुड़े हुए बताए गए हैं एक हेक्सागोनल ज्योमेट्री बताने के लिए, बट यूनिट सेल केवल ये जो है एक हिस्सा है, आप देख सकते हो इसको. ठीक है, और इसमें भी ए इज इक्वल टू बी, दो लेंथ सेम है, थर्ड लेंथ सेम नहीं है. ठीक है, और इसमें एंगल पैरामीटर जो होते हैं हेक्सागोनल के अंदर वो है, दो एंगल तो 90 डिग्री है लेकिन थर्ड एंगल जो है वो 120 डिग्री है. ठीक है, तो ये आपका एक, ये भी प्रिमिटिव टाइप का है, क्योंकि इसके अंदर भी केवल जो चार आप ये जो लेटेस्ट पॉइंट्स हैं वो केवल इसके पॉइंट जो एज हैं
उस एज पॉइंट जो कॉर्नर है इस पूरे यूनिट सेल के उसी पे अवेलेबल है, उसके अलावा और कहीं भी लेटेस्ट पॉइंट्स नहीं है, ठीक है। तो ये भी प्रिमिटिव की कैटेगरी में आता है। प्रिमिटिव का मतलब होता है सिंपलेस्ट, ऐसे समझ लो, यानी जो प्रिमिटिव हम एक्चुअली वो जो वर्ड यूज़ करते हैं वो जो थोड़ा एनसीन टाइप का होता है ना, उसके लिए। तो देर इज़ ए सिंप्लिसिटी एसोसिएटेड विद दैट, दैट्स वाई। ओके, देन देर इज़ अनदर प्रिमिटिव और सिंपल यूनिट सेल विच इज़ कॉल्ड ऑर्थोरॉम्बिक, वेर ऑल द एंगल्स आर 90 degree, बट ए इज़ नॉट इक्वल टू बी इज़ नॉट इक्वल टू सी। ओके, देन देर इज़ अनदर वन वेर ए इज़ नॉट इक्वल टू बी इज़ नॉट इक्वल टू सी। दिस होल कैटेगरी हियर ऑल्सो ए इज़ नॉट इक्वल टू बी and b is not equal to c, okay, and also at the same time two angles are 90 degree and the third is not 90 degree, so this kind of geometry is achieved which is called monoclinic. And then so this is also primitive because only at the corner you got this lattice points. Here there is one lattice point here. Okay, and then the last one, as I said, triclinic, which is the least symmetric. The triclinic is the least symmetric because A is not equal to B is not equal to C, and also alpha is not equal to beta is not equal to gamma, and also none of them is 90 degree. So it is a very, very least symmetric structure, unit cell, which is called triclinic. So you can see that there are only 7 type of simplest of the unit cell, and which are called as primitive unit cell. You will not have to remember all the names, but right now just try to understand what I am saying by all of them. Anyway, the significant one you will get to know, the cubical and then the hexagonal and one of these, like, you know, the few only you will have to deal with throughout the whole of the chapter. So don't worry, and you will not have to even remember all these things, angle parameter and then the length parameter. But this is the table which helps you to understand that there are, what are the parameter, how the parameters actually lead to different kind of unit cell. That's what is important. Okay, here in the book the nice examples are also given, which substance will keep which kind of structure, unit cell, that is also given. Okay, but you will not have to probably remember this much of information, so don't worry about that, but try to understand and at least appreciate that there are 7 simplest one. But in the last class I said that there are other unit cell also, 7 more unit cell, and these unit cell have some extra lattice points or lattice motifs. They have some extra lattice point in addition to those 8 at the corner. Okay, so the simplest have only 8 of those at the corner, but there are 7 more which are isolated or identified, and they will have extra lattice point. For example, you can see there is an extra. Now the extra ones I have indicated by pink dots here. Okay, for example, this lattice point is shown here in addition to these. They are the same lattice point. Let me say that the color I have used is only to indicate the different position other than this corner, but otherwise these are the same, one of these only. Okay, these are not different from these guys. Okay, the lattice point ka matlab hai same. तो सेम पॉइंट यहाँ पे भी है अपार्ट फ्रॉम दिस, सो यू कैन सी दैट देर इज वन, एंड दिस काइंड ऑफ यूनिट सेल इज जनरली इज क्लासिफाइड अंडर द कैटेगरी कॉल्ड बॉडी सेंटर्ड। दिस इज नो मोर सिंपल, बट दिस इज कॉल्ड बॉडी सेंटर्ड, मतलब इस स्ट्रक्चर के एग्जैक्टली एट द सेंटर पे आपको एक लेटेस्ट पॉइंट मिलेगा, ठीक है। तो ये बॉडी सेंटर्ड टाइप का हो गया। इसके अलावा सो बॉडी सेंटर टाइप के यूनिट सेल हो सकते हैं, देर इज समथिंग कॉल्ड एज एंड सेंटर्ड, मतलब यानी कि ऐसे भी यूनिट सेल होते हैं कि जहाँ पे ये जो आप देख सकते हो कोई भी दो फ्रंट फेस जो हैं, जो टू प्लेन्स विच आर फेसिंग ईच अदर डायरेक्टली, ओके, इन दिस स्ट्रक्चर और द यूनिट सेल, दे हैव ईच वन हैज गॉट वन लेटेस्ट पॉइंट और लेटेस्ट मोटिव एट द सेंटर ऑफ दैट प्लेन। सो दिस लेटेस्ट पॉइंट इज शोन एट द सेंटर ऑफ दिस टॉप प्लेन, एंड दिस लेटेस्ट पॉइंट इज शोन एट द सेंटर ऑफ दिस बॉटम प्लेन। It could have been either here or here also, but I am saying right now it is just shown above and below. It could be sidewise also, but there will be only end centered. End centered matlab in the unit cell the lattice points, if they are found on the planes which are facing each other, nowhere else. So per unit cell there will be only 2 extra lattice points. You can see that in addition to your these 8 lattice points, there are 2 more here.
So these kind of unit cells are called end centered. Here also you can see end centered. Okay, this kind of thing. Okay, and so there is a third category in which way you can find the extra lattice point, and it is called as a face centered. Face centered का मतलब क्या होता है कि अब हर एक जो यूनिट सेल का हर एक फेस जो है, जैसे मान लो अगर हम सिंपलेस्ट क्यूब की बात करें तो कितने फेस हैं क्यूब के अंदर? सिक्स, वन वन, सो फेसिंग ईच अदर, यू कैन काउंट द प्लेन्स विच आर फेसिंग ईच अदर, वन एंड देन फ्रंट वन, टॉप एंड डाउन एंड देन साइड वाइज. ओके, सो देर आर टोटल सिक्स फेसेस नॉर्मली इन दिस काइंड ऑफ यूनिट सेल. यू कैन सी ऑल ऑफ देम, देर आर सिक्स फेसेस, एंड इन द सिक्स फेसेस मीन्स इफ सपोज ईच फेस has got one extra point at the center. जैसे ये top है, top के अंदर center पे यहाँ पे एक point है, ये bottom है वहाँ पे एक point है ना center में, उसी तरह से यहाँ पे side wise वाले में है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, उसी तरह से ये front facing है face और ये back facing face है ये वाला, ठीक है. तो उसमें तो हर एक face के center में एक एक और extra point आता है, तो इसको बोलते हैं face centered unit cell. ओके, दिस राइट नाउ देर आर कैटेगरीज विच हैव बीन क्लासिफाइड बेस्ड ऑन दिस लेंथ पैरामीटर नंबर वन, एंड विद इन देयर कैटेगरीज यू ऑल्सो हैव द यूनिट सेल विच सीम्स टू हैव एक्स्ट्रा लेटिस पॉइंट. सो दोज हैव बीन आइदर, दे कुड बी आइदर बॉडी सेंटर्ड, दे कुड बी फेस सेंटर्ड, और दे कुड बी एंड सेंटर्ड, दे कुड बी इधर एंड सेंटर्ड. यू कैन नोटिस वन थिंग दैट नॉट एक्सेप्ट दिस ऑर्थोरॉम्बिक कैटेगरी, एक्सेप्ट दिस कैटेगरी ऑर्थोरॉम्बिक. You can see that orthorhombic. It has simple unit cell also, which is primitive type. But apart from that, it has body center type also. Body center मतलब केवल body के center के अंदर, unit cell के center के अंदर एक extra lattice point मिलेगा. Yeah, it also has face centered, means all the faces have one lattice point. Okay, six lattice point extra. And it also has end centered. So only in this category of orthorhombic where A is equal to B, A is not equal to B is not equal to C, and all the angles are same as 90 degree. Only in this category of unit cell, you have all the types of different variation to the simplest unit cell. Simplest unit cell means which does not have any extra point, only at the edges you have the lattice point. But apart from that, these with the extra lattice point, you have these three categories also. But apart from that, in the cube, you can see that there are only two variations possible apart from the simplest one. See, primitive means in all the categories, you at least have one, you have simplest one. You remember I defined all these things for seven as these categories based on length parameter and angle parameter as seven primitive cells, correct? But among these seven also, within the seven, some of them seem to exhibit, create a unit cell with some extra point. So here you can see a cubical structure can also have some extra lattice point apart from the one at the corners, and there could be body centered possible and face centered possible. So these are two extra possible. Okay, now these are not primitive, these are not simpler one, we have a different name for them, I will come back to that. In a similar manner, tetragonal structure, if you look at this one, there is one which is simplest possible, which is primitive type. But there is one only with the body center possible. You are noticing that not all the categories of this crystal system have all these three possible. The one which are listed are only the one which are possible. Yesterday I was saying that the mathematician called Breves, he enlisted all of them, and through his he was a mathematician, so he was modeling all these systems with the mathematical models, and he enlisted that only these 14 categories are possible. 7 primitive type, the simplest one, and in addition to that, 7 non-primitive type. So the one which are having extra lattice point, they are called as non-primitive unit cell. Okay, the unit cell which have extra any of these category is referred to as non-primitive unit cell or non-primitive lattice. And total of primitive and non-primitive is total 14, and that's what is referred to as total number of lattice possible, which is 14. They are generally called as Breves lattice. The common name to all of them is, or let's say the whole of this set is called as Breves lattice. Okay, so here I'm telling you 7 plus 7, 14, you have total of 14 of these lattices. Now, in fact, let me tell you,
यू कैन टेक एनी क्रिस्टल, मतलब क्रिस्टल ऑफ एनी सब्सटेंस, ओके, एंड इफ यू ट्राई टू फाइंड आउट इट्स यूनिट सेल, इट विल फॉल इन वन ऑफ दीज 14 कैटेगरी ओनली, दैट्स ऑल. डू यू फॉलो व्हाट आई एम सेइंग हियर? व्हेन आई से क्रिस्टल सिस्टम, आई एम टॉकिंग अबाउट द फ्रेम्स, द फ्रेम्स, यूनिट सेल फ्रेम्स. सो ब्रेवेस को ये जरूरी नहीं था जानना कि इसके कॉर्नर पे कौन होगा कौन नहीं होगा, या कोई होगा भी या नहीं होगा, बट फ्रेम्स, द फ्रेम्स आर द इम्पॉर्टेंट थिंग. सो देर आर ओनली 14 टाइप्स ऑफ फ्रेम इन विच वन ऑफ इन विच बेसिकली द यूनिट सेल ऑफ एनी क्रिस्टल कैन बी आइडेंटिफाइड, एंड देर विल बी ओनली वन फ्रेम पर क्रिस्टल, पर क्रिस्टल टाइप. ओके, सो आई वॉन्ट टू से वी मे हैव टू डील विथ दीज थ्री इन फर्दर डिस्कशन लिटिल लेटर. मोस्ट ऑफ द टाइम अवर फर्दर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्रिस्टल विल कीप यूजिंग द सिंपलेस्ट ऑफ द यूनिट सेल विच इज क्यूबिकल, है ना. हम ये कॉम्प्लेक्स वाले जो है इनसे हार्डली डील करेंगे, बिकॉज हमको पता है कि जैसे कोई भी सिस्टम, कोई भी कॉन्सेप्ट को जब हम समझते हैं साइंस के अंदर, वी ऑलवेज स्टार्ट विद द सिंपलेस्ट सिस्टम, राइट, एंड क्यूबिक, एंड इन द क्यूबिक द प्रिमिटिव वन इज द सिंपलेस्ट वन. सो वी मे बी डीलिंग विद मोस्टली द सिंपलेस्ट वन, एंड ओकेजनल वेरिएशन वेर एवर वी नीड वी मे यूज द बॉडी सेंटर्ड, फेस सेंटर्ड, एंड ऑल्सो द वन ऑफ द एंड सेंटर्ड, बिकॉज एंड सेंटर्ड डजेंट कम इन द क्यूबिक कैटेगरी, बट एंड सेंटर्ड कम्स इन द कैटेगरी ऑफ ऑर्थोरॉम्बिक, एंड ऑल्सो इट कम्स इन द कैटेगरी ऑफ मोनोक्लिनिक. यू कैन सी दैट एंड सेंटर्ड इज ओनली इन दीज टू कैटेगरीज. ओके, अदर देन द प्रिमिटिव वन, प्रिमिटिव मीन्स सिंपल, आई एम सेइंग प्रिमिटिव सिंपली मीन्स सिंपल. अपार्ट फ्रॉम सिंपल, ऑल द रेस्ट ऑफ दीज आर कॉल्ड एज नॉन प्रिमिटिव यूनिट सेल. ओके, सो आई एम नॉट राइटिंग हियर बट इट इज रिटन हियर, नॉन प्रिमिटिव यूनिट सेल. सो टोटल ऑफ प्रिमिटिव एंड नॉन प्रिमिटिव, देर आर टोटल ऑफ ओनली 14 ऑफ टाइप ऑफ यूनिट सेल्स, एंड ऑल ऑफ देम टूगेदर आर रेफर्ड टू एज ब्रेवेस लेटाइसिस. आई होप दैट दिस इज सिंपलर. सो फार वी हैव अंडरस्टूड यू नो सम ऑफ द कॉन्सेप्ट, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट which actually forms the language of crystallography. As I was saying in last class yesterday, in yesterday's class, we are basically first looking at the language of crystallography. मतलब crystal जो होते हैं उसका एक पूरा science है, और उसको represent करने के लिए हमें ये सारे के सारे concept define करने पड़ते हैं, जिसमें एक concept आता है unit cell का, concept आता है lattice का जो arrangement of particle represent करती है, concept आता है lattice point या lattice motif का, जो कि आपके ये points हैं जहाँ पे ये molecule atoms और ions arrange होते हैं, ठीक है. तो इतने important, और उसके अलावा कितने type के unit cell हो सकते हैं तो वो भी हमने देख लिया. टोटल ऑफ 14, सेवन ऑफ देम आर सिंपलेस्ट वन, एंड सेवन अदर देन सेवन हैव सम एक्स्ट्रा लेटेस्ट पॉइंट ऑल्सो अपार्ट फ्रॉम द वन विच आर फाउंड एट द कॉर्नर ऑफ यूनिट सेल. सो देर आर नॉन प्रिमिटिव एंड प्रिमिटिव टाइप, एंड टोटल ऑफ देम आर 14. ओके, सो देर आर ओनली 14. नाउ यू मे आस्क द क्वेश्चन, वाई डू वी नीड टू अंडरस्टैंड ऑल दिस फ्रेम? द सिंपलेस्ट आंसर फॉर यू टू नो राइट नाउ इज दैट बेसिकली इन एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी आई वॉज टेलिंग यू, जैसे हाइड्रोजन एटम का स्पेक्ट्रम होता है, आपको मैं कोरिलेट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है हाइड्रोजन एटम का स्पेक्ट्रम क्या था, अल्टीमेटली सिर्फ कुछ लाइन्स की अरेंजमेंट ही तो थी, बट उसको डिकोड किया बोर ने और एक मॉडल में फिट किया. वो मॉडल को उसने बनाया था कुछ अजम्पशन लेकर के, है ना, कि इलेक्ट्रॉन जो है उनकी एनर्जी क्वांटाइज होती है, वो अलग अलग शेल में होते हैं, उसके आधार पे उसने जो मॉडल बनाया था उससे वो स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन कर सका था, उससे कोरिलेट कर सका था, तो स्पेक्ट्रम का एनालिसिस आसान हो गया, ठीक है ना. इसी तरह से ये जो लेटेस्ट हैं, ये जो सारे के सारे यूनिट पॉइंट यूनिट सेल्स हैं, ये भी फ्रेमवर्क हैं, ऐसा समझ लो. ब्रेवेस ने ये हमें फ्रेमवर्क दिए हैं. अब हम जो भी एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी से जो भी डेटा मिलता है, जो भी डेटा मिलता है, जैसे स्पेक्ट्रम का जो डेटा होता है, उस डेटा को हम इन फ्रेमवर्क के द्वारा फिट कर सकते हैं और फाइंड आउट कर सकते हैं कि वो डेटा किसको रिप्रेजेंट करता है. तो हम इस तरह से किसी भी सब्सटेंस का क्रिस्टल जो होता है उसके बारे में बता सकते हैं कि ये क्रिस्टल इस तरह का है, ठीक है, समझ में आ गया. तो आइडिया यही है, इसका एप्लीकेशन मेनली यही है कि इट हेल्प्स अस टू एनालाइज द एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी डेटा which is very very complex, because when you are for the first time, suppose in the lab you created one new substance और उसका crystal बनाया, अब आपको क्या पता है कि वो crystal का unit cell कैसा arrange है, कैसा है, तो वो when you record the x-ray diffraction data and try to analyze, it will fall in one of these categories.